कान में खांसी कर दे, बता मेरे को क्या किया तूने? अभी इसका पैसे निकाल, मैं तेरे को भी यहाँ से जाने नहीं दूंगा, अभी इधर ही खड़ा होगा। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू न्यू वीडियो। मैं हूं नाज़िर अली और आप देख रहे हैं प्रैंक प्रॉब्लम। टाइटल भी आपने देख लिया, वीडियो भी समझ गए होंगे, तो चलते हैं हम लोग वीडियो की तरफ। और अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। भाई पागल वागल है क्या? तो कहाँ दूर जाके खांसी है, ये को खांसने की जगह है? सॉरी यार, सॉरी। ये सॉरी और क्या है? मतलब ये इंसान के ऊपर ही खांसना है? अचानक से खांसी आ गई यार, पता नहीं चला, तबीयत खराब है। इंसान को तमीज नाम की कोई चीज होती है यार? तमीज तो है मुझे, इस वजह से तो प्यार से खांस रहा हूँ। प्यार से भी मेरे ऊपर ही खांसोगे? सॉरी यार। तबीयत सही है? तबीयत खराब है यार। है कोई तमीज? तमीज है आपके अंदर कोई? तबीयत खराब है ना थोड़ा सा। इधर वो कोई इधर चीखता है यार, है? इधर कोई चीखते है पीछे, किसी के हॉस्पिटल चला जा। रोमाल मोमाल है तेरे पास? ये है तो ये नाक पे रखना। अरे यार सॉरी भाई, सॉरी यार। तबीयत बात का मना, उधर जाओ साइड पे, चीखो। तबीयत खराब है यार, सॉरी। तमीज नहीं है यार तुम्हारे को? यार ये क्या कर रहे हो यार, ये क्या बदतमीजी है यार? सॉरी यार, तबीयत खराब है थोड़ी सी। खांसो तो सही, तबीयत खराब है यार, ये मतलब कि मुंह पे खांसोगे यार तुम? सॉरी यार। जरा सा वो तबीयत खराब है ना, इस वजह से। तू क्यों फेंका? मौसम चेंज हो रहा है तो तबीयत खराब है, इस वजह से थूक निकल रहा है। तू निकले तो वो जगह भी है ना, उधर मरना। ये क्या किया? ओ भाई, ये क्या किया? खांसी आ रही है यार, खांस रहा हूँ। मेरा ही जिस्म मिला था क्या खांसने के लिए? यार तबीयत खराब है थोड़ी, क्या हो गया? डॉक्टर के पास जाओ। इंसान वही कर रहा हूँ, वही कर रहा हूँ। ये लो यार, आप इससे साफ कर लो। वही कर रहा हूँ। क्या साफ कर लो? इधर आप इधर जा रहे हो, ये क्या किया तुमने? सॉरी यार, सॉरी कर रहा हूँ आपसे, हो जाता है, इंसान है। ये किस चीज का सॉरी है? तो इतना बड़ा जगह तुम मेरे ही जिस्म में खांस रहे हो। सॉरी भाई। अब क्या बदतमीजी है यार? बदतमीजी की भी हद होती है। तबीयत खराब है ना यार, जरा मूड खराब कर देते हो। सॉरी यार, तबीयत खराब है थोड़ी सी। यार ऐसे थोड़ी होता है बदतमीजी यार। ये पीछे क्या कर रहे हो आप? तबीयत खराब है यार, खांसी आ गई तो इसमें क्या हो गया? यार इसमें क्या, तो अजीब आदमी कर रहा है, चल रहा है इंसान, की तमीज नहीं है। सॉरी यार। देख के कर यार, अजीब आदमी क्या किया तूने? सॉरी यार, खांस। क्या खांस? तूने मेरे 3000 रुपए का ब्लूटूथ खराब किया, ये निकाल। पैसे निकाल शाबा। क्या हो गया? क्या किया तूने? वो खराब हो गया बस। इधर से खराब हो गया? क्या पहन तूने मेरे पे? खांसी है यार। खांसी लोग कान में कर दे। कान में खांसी कर दे, बता मेरे को क्या किया तूने? अभी इसका पैसे निकाल, मैं तेरे को भी यहाँ से जाने नहीं दूंगा, अभी तू ही खड़ा होगा। तूने क्या किया है? कहाँ सेगा तू? लोग कानों में कहाँ सेगा? नफसियाती नहीं तू, इसने तूने मेरा खराब किया। बहाना ढूंढ रहा है, वो होगा। बहाना नहीं ढूंढ रहा हूँ। तूने क्यों कान में क्या किया? मजाक कर रहा है। क्या डाले बता? मैं मजाक कर रहा हूँ। तूने क्या डाला इस पे तूने यार? ये तू तो उल्टा हो गया यार। उल्टा नहीं हुआ। मैं मजाक कर रहा हूँ, मैं तो कैमरा लगा रहा था। वो कैमरा लगा हुआ है, मैं तो मजाक कर रहा था। वो उधर लगा हुआ है, वो देख रहे हो?